सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है। इस मौसम में सबसे बड़ी समस्या सर्दी, खांसी और जुकाम की रहती है। गले में दर्द और फ्लू की दिक्कत भी आम बात है। ऐसे में मैं अमृता लेकर आई हूँ कुछ ऐसे नुस्खे जो रामबाण का काम करेंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बाजू में बेल आइकन है, उसको भी प्लीज़ प्रेस करें ताकि सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाए। खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है। तो आइए जानते हैं खांसी और जुकाम के कुछ घरेलू नुस्खों को। जितना हो सके गर्म पानी पिए, आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात में सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ मौजूद होती है जो कि इन्फेक्शन से लड़ती है। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती है। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। ये काफ़ी पुराना नुस्खा है। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि का परहेज करें। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। लहसुन की कलियों को कच्चा चबाएं या इसे पानी में उबालकर काढ़े के रूप में इसका इस्तेमाल करें। दोनों ही तरीकों से ये फ़ायदेमंद होता है। अगर इसे कड़वेपन के कारण खाने में दिक्कत हो तो इसमें स्वाद अनुसार शहद की मात्रा मिलाई जा सकती है। लहसुन कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और ये जुकाम को ढीला करता है। तो ये थे सर्दियों के लिए कुछ घरेलू नुस्खे। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हेल्दी खाओ, स्वस्थ रहो।